हाय फ्रेंड्स, माय नेम इज़ सैफ इकबाल। और कैसे हो आप सब? चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है, अगर हमारा मोबाइल एरोप्लेन मोड पर रहता है तो क्या हम उस सिचुएशन में भी इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हैं? तो इसका आंसर है हाँ, हम लोग एक्सेस कर सकते हैं। तो कैसे करने, किस तरह से करने, उसके बारे में डिटेल्स में जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और सब्सक्राइब करेंगे तो मैं अगले वीडियो में बनाऊंगा। ये जो आप पिक्चर देख रहे हो, ये इतने बेहतरीन तरीके से जूम हो रहा है एक के बाद। इस तरह से हज़ारों अमेजिंग वेबसाइट्स हैं जिसके बारे में आप जान के हैरान हो जाओगे। मैं डेली बेसिस पे कुछ वीडियोस बनाऊंगा और उसमें मैं कुछ ना कुछ वेबसाइट्स के बारे में बताऊंगा कि वो किस तरह से हो रहा है। तो ये वीडियोस के एंड में मैं आपको बताऊंगा ये जो पिक्चर जूम कैसे हो रहा है उसके बारे में मैं डिटेल्स में बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्या होता है कि हमारा जो जॉब पे होते हैं हम लोग, या फिर स्कूल में होते हैं, या फिर अदर्स किसी सिचुएशन में होते हैं जहाँ पे लोग हमें फ़ोन करते हैं लेकिन हमारे कॉल उठाने का मन नहीं होता है, तो हम उस सिचुएशन में क्या करते हैं, फ़्लाइट मोड को ऑन कर देते हैं। तो फ्लाइट मोड को ऑन करने के बाद कभी हमारे मन में आया कि हम लोग यूट्यूब में क्या वीडियो देखें या फिर फेसबुक चलाएँ, लेकिन चला नहीं सकते क्योंकि नेट ऑन होता है, ऑफ होता है। तो क्या उस सिचुएशन में भी हम लोग इंटरनेट कैसे चला सकते हैं, तो उसके बारे में हम डिटेल्स में बताएंगे। तो सबसे पहला यहाँ पे हम अपना यहाँ पे नेट चालू है, दिख रहा है? तो नेट चालू है, इसके प्रूफ मैं आपको बता देता हूँ नेट चालू है या फिर नहीं है। चलो यहाँ पे यूट्यूब मैंने ओपन कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पे यूट्यूब चालू है, मतलब हमारे मोबाइल में नेट चालू है। तो चलो हम लोग फ्लाइट मोड को ऑन कर लेते हैं। तो मैंने फ़्लाइट मोड ऑन कर लिया और ऑन से नेट चला रहा हूँ, ठीक है। फ़्लाइट मोड को ऑन कर दिया। अब देख सकते हो कि नेट ऑफ हो गया है, ये दिख रहा है। अगर मैं यहाँ पे अगर ऐसा करूँ तो यहाँ पे दिखाएगा यू आर ऑफलाइन, थैंक्स टू डाउनलोड। ठीक है, यहाँ पे दिखा रहा है कि और ऑफलाइन, मतलब मैं ऑफलाइन हो गया, मेरे मोबाइल पे नेट नहीं है। तो इसके लिए आपको नेट को चालू करने के लिए सिंपली क्या करना है, आपको एक कोड डायलिंग करना है, सीक्रेट कोड। सीक्रेट कोड क्या है? *##* 4636 #* और स्टार। सिंपल आपको डायल कर देना है। डायल करने के बाद 1 सेकेंड वेट करेंगे तो आप यहाँ पे टेस्टिंग करके एक ऑप्शन आएगी। यहाँ पे ऊपर आपको लिखा रहेगा फ़ोन इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, फ़ोन इन्फॉर्मेशन। आपके मोबाइल पे यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है, आपके मोबाइल पे अगर 2 सिम है, अगर आपको सिंगल सिम से आपको नेट चलाना है, मान लो आपका सिम 1 से आपको नेट चलाना है, तो आपको वहाँ पे 2 ऑप्शन दिखाएगा, फ़ोन इन्फॉर्मेशन 1 एंड फ़ोन इन्फॉर्मेशन 2। तो मेरे मोबाइल पे एक ही सिम है तो मेरे पास फ़ोन इन्फॉर्मेशन 2 दिखा रहा है। तो आपको सिंपली नीचे थोड़ा सा रैग करना है और यहाँ पे आपको दिखाना है टर्न ऑन रेडियो करके ऑप्शन दिख रहा है आपको, टर्न ऑन रेडियो करके। तो ये टर्न ऑन रेडियो को क्लिक करना है, इसको मैंने ऑफ़ कर दिया, ठीक है। तो अभी आप सिंपली बैक करना है और आप यहाँ पे क्या है आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पे यूट्यूब को चालू किया और ये देखो मेरा यूट्यूब चल रहा है। अभी मैं एक वीडियो प्ले करके आपको दिखा देता हूँ यूट्यूब चल रहा है कि नहीं चल रहा है। चल रहा है, चलो मेरा यूट्यूब चलने लग गया। इस तरह से क्या करना है, और धीरे धीरे मैं ऐसे ऐसी वेबसाइट्स के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में आपको आइडिया भी नहीं रहेगा। तो चलो मैं आज का जो टॉपिक है वो पिक्चर कैसे जूम इन हो रहा था। तो पिक्चर के लिए आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र आपको ओपन करना है और क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको ऊपर क्या सर्च करना है, मैं आपको बता देता हूँ कि सर्च क्या करना है, ठीक है। ऊपर ही लिखा होगा देखिए, ZOOMQUILT zoomquilt2.com। ये आपको सर्च करना है zoomquilt2.com, फिर आपको सिंपली ऑन कर देना है। आप देख सकते हैं कि मेरे मोबाइल पे फ्लाइट मोड ऑन है, फिर भी मेरे मोबाइल पे नेट चल रहा है। तो यहाँ पे जब आप जूम को कर रहे हैं तो आप यहाँ पे वो प्ले होगा, दिख रहे हैं, यहाँ पे ओपन होगा पहले। तो आप यहाँ से ज़्यादा जूम भी कर सकते हैं, दिख रहे हैं, ज़्यादा जूम हो रहा है, या फिर जूम आउट भी कर सकते हैं।
और ये आपका कभी भी ये ख़त्म नहीं होगा। इतना पिक्चर की क्वालिटी के किस तरह से बनाया गया है मुझे भी नहीं पता फ्रेंड्स। ठीक है, तो चलो एक प्लीज़ लाइक करो। थैंक यू सो मच। आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। प्लीज़ सब्सक्राइब।